Let me tell you a small story. एक छोटी सी कहानी आपको बताऊं. I mean, and this will encourage you. We'll sing a song and then we'll finish. और ये कहानी आपको जरूर प्रोत्साहित करेगी. उसके बाद हम एक गीत गाएंगे और फिर खत्म करेंगे. Once upon a time, there was a man who used to distribute pamphlets about Jesus Christ. और एक समय की बात है, एक व्यक्ति था जो हर जगह जगह जाके परमेश्वर का वचन pamphlets के रूप में बांटा करता था. And as he used to distribute, और जब वो उस tract को बांटता था, he was once in a train. एक बार वो ट्रेन में चढ़ा. He was distributing the pamphlet. और वो हर जगह ये pamphlet बांट रहा था. He distributed to one woman who had a child. एक बच्चा बच्चे की माँ को इस व्यक्ति ने एक माँ को दिया जिसके हाथ में एक बच्चा था. And as he gave that, और जब उन्होंने वो दे दिया, this woman started abusing this man. और गालियाँ बकने लगी है औरत उसे. And she started saying that, why are you distributing pamphlets? और फिर ये कहने लगी कि क्यों तुम ये बांट रहे हो? She said, there is nobody like Jesus. और यीशु के जैसा कोई नहीं है. There is nobody like Jesus. यीशु है ही नहीं. हाँ, amen. And there is nothing known as God. और परमेश्वर नाम का कुछ होता नहीं है. Amen. And she started getting very angry. और बड़ा गुस्सा आने लग गया उनको. There were people around. और उनके चारों तरफ लोग. They started also getting angry. उनको And they started beating up this old man. और इस बूढ़े व्यक्ति को मारने लगे. He was bleeding. उनसे खून आने लगा. Oh, they were beating him up. और बहुत मारा. This woman also started abusing. और ये औरत और भी गालियां बकने लगी. I mean, people got very against this old man. और इस बूढ़े आदमी के खिलाफ सब लोग हो गए. Suddenly, there was a young child of this mother. और ये जो बच्चा, छोटा सा बच्चा इस माँ का. He just stood up. वो खड़ा हो गया. And he said, "Mummy." और चिल्लाने लगा, "Mummy." And he started saying, "Mummy." Mummy. And he said, "Mother, mommy, mother, mother, mommy, mother." Mommy. And he asked, as he started saying that, और जब वो ऐसे बोलने लगा, amen, you know, the woman just knelt down. ये औरत अपने घुटनों पर आ गई. And she started weeping. और रोने लगी. And she started crying. और रोने लगी. And she started crying. और भी भिलकने लगी. This old man looked at her. और ये बूढ़ा व्यक्ति. Every person was looking at her. ये सब लोग उसको देखने लगे. And he said, the old man said, why are you weeping so much? Why are you crying so much? ये बूढ़े व्यक्ति ने पूछा कि आप इतना रो क्यों रही हैं? Just a moment ago you were abusing me, now you're crying. What happened? एक सेकंड पहले तो आप मुझे गालियां दे रही थी, अब क्यों आप रो रही हैं? And this is what she said. और इस प्रकार से उन्होंने कहा, Oh, my child was dumb. Ever since he was born, today for the first time he spoke. मेरा बच्चा जन्म से ही गूंगा था, आज पहली बार उसने अपने मुंह से कुछ This बोला is the first time he started speaking. पहली बार उसने मुंह से कुछ अपने शब्द निकाला. Oh, she lifted up her hand. उसने अपने हाथों को उठाया. And bent towards that man. और उस व्यक्ति की ओर झुकी. Said, I want to know your God. और कहा कि मैं तुम्हारे परमेश्वर को जानना चाहती हूँ, मुझे माफ करें. Oh, that man said, Jesus is for everyone. और उसने इस प्रकार से कहा कि यीशु मसीह सबके लिए है. Every time we are put down, God is taking a position to lift us up. हर बार हमें नीचे गिराया जाता, परमेश्वर तैयारी कर रहा होता है कि हमें उठा ले. I mean, today I want to encourage you once again. आज मैं आपको फिर से प्रोत्साहित करना चाहता हूं. Wherever you are, आप जहां कहीं, don't give up, people of God. बिल्कुल हार मत मानिए. I mean, if you are down, अगर आप आज नीचे गिरा God is going to lift you up. परमेश्वर आपको उठाएगा. He knows you, he loves you. वो आपको जानता है, वो आपसे बेहद प्यार करता है. We're going to sing one song. If you know this song, sing with us. हम एक गीत गाने जा रहे हैं. अगर आप इस गीत को जानते हैं तो जरूर हमारे, while you're watching, do share this video also. और जब आप इसे हमें देख पाते हैं तो जरूर इस वीडियो को शेयर कीजिए. Let's sing this beautiful song. It says, He is my everything, He is my all. और ये गीत इस प्रकार से है, तू मेरा सब कुछ, तू मेरा ही. Amen. And as we sing this song, this is going to bless us. और जब हम इस गीत को गाते हैं, ये हमें, we'll sing it first in English, then we'll sing it in Hindi. पहले हम इसे इंग्लिश में गाएंगे, फिर हिंदी में. So those who all know English, join with us. Those who know Hindi, join with us. English जो लोग जानते हैं, हमारे साथ इंग्लिश में गाइएगा, और जो लोग हिंदी जानते हैं वो हिंदी में गाइएगा. Amen. Let's sing that. He is my everything. He is my all. He is my everything, both great and small. He gave his life for me, made everything new. He is my everything. How about you? Like honey in the rock, sweet honey in the rock. For he tastes like honey in the rock. Oh, taste and see that the Lord is good. For he tastes like honey in the rock. Hindi mein, tu hai mera Prabhu, tu sarva shreshth hai. Tu hai mera Prabhu, सबसे ऊंचा. अपना जीवन तूने कुर्बान किया.
तू सर्व मेरा प्रभु सबसे ऊंचा, शहद से भी ज्यादा, शहद से भी ज्यादा यीशु तू है सबसे मीठा। चक्कर देख लिया तेरे उस प्यार को, यीशु तू है सबसे मीठा। कहिए, चक्कर देख लिया तेरे उस प्यार को, यीशु तू है सबसे मीठा। थैंक यू अभी फॉर दोस शहद के बॉटल्स। थैंक यू फॉर द हनी बॉटल्स अभी। आमीन। थैंक यू वंस अगेन पीपल ऑफ गॉड, ऑलवेज अ ब्लेसिंग टू जॉइन ऑल ऑफ यू। और आप सबके साथ जुड़ना हमेशा ही बहुत खुशी और आशीष का। दिस इज अ हार्ट टू हार्ट टाइम। आई जस्ट वांट टू लेट यू नो एज वी लीव, यू नो प्लीज डोंट बी डिस्करेज्ड। ये दिल से दिल का जो ये समय है, इस समय मैं आपको यही कहना चाहता हूँ, बिल्कुल भी आप हार मत मानिए। व्हेन जीसस इज गोना कम बैक, क्योंकि जब यीशु मसीह वापस आएंगे, ऑल द रिवॉर्ड्स वुड बी गिवन, सारे प्रतिफल आपको मिल जाएंगे। गॉड ब्लेस यू। परमेश्वर आपको आशीष दे। वी आर गोना सी यू टुमारो एट 9 o'clock। कल हम आपसे फिर मुलाकात करेंगे 9 बजे। आई मीन विद अ वंडरफुल मैसेज दैट द लॉर्ड हैज पुट इन आवर हार्ट, और एक बहुत ही खूबसूरत वचन के साथ जो खुदा बाप ने हमारे। एज यू फिनिश दिस, जब हम इसे खत्म करते हैं, प्लीज डू शेयर दिस विद समवन, जरूर जरूर इसे इन अ ग्रुप और विद समवन सो दैट इट कैन बी अ ब्लेसिंग। किसी ना किसी के साथ या ग्रुप के साथ कहीं ना कहीं इसे जरूर शेयर कीजिए। थैंक यू एंड शालोम। शालोम और धन्यवाद। बाय बाय।